एंड में बिल्कुल एपिसोड 14 के एंड में डिकारें आ रही हैं, तबीयत ख़राब है, सिवियर एसिडिटी है एंड वो लेकिन रूबी को बता रहे हैं कि देखो मुझे लगता है इस लड़की का किसी से चक्कर है, फिदा को सनम पर शक हो गया है। एंड नोमान इजाज हियर नाउ कम द परफॉर्मेंस हियर वाज ऑल अबाउट द नेचुरल वे ही वाज बर्पिंग। ऑब्वियसली मेरे ख्याल से असल में तो एसिडिटी उन्हें नहीं हुई होगी, या शायद उन्हें असल में एसिडिटी हुई हो और उन्होंने कहा हो कि इसे स्क्रिप्ट में शामिल कर लेते हैं, लेकिन वो डिकारें, वो जो एसिडिटी है वो इतनी बिलीवेबल थी कि मुझे देख देख के उलझन हो रही थी कि हाय इन्हें कितनी तकलीफ हो रही है। इसके बावजूद कि उन्हें एक्सट्रीम एसिडिटी हो रही थी, उनसे बोला नहीं जा रहा था, उन्हें फिर भी फिदा सनम की गॉसिप करनी थी रूबी के साथ, और रूबी फ़ौरन ने कहा, फराज जी आपने कितनी पते की बात बताई। इस मियाँ बीवी का काम ही ये है कि मोहल्ले की गॉसिप करें और कुछ इनकी